नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल बेबीज वर्ल्ड इंडिया पे। और आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ अजवाइन की पोटली बनाने का और उसे इस्तेमाल करने का सही तरीका। अजवाइन की पोटली का इस्तेमाल करते हैं बच्चों की छाती से जमी हुई कफ को रिलीज करने के लिए। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाना है, कैसे इस्तेमाल करना है और क्या क्या सावधानियां आपको बरतनी चाहिए अजवाइन की पोटली का इस्तेमाल करते वक्त। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिएगा, कमेंट करके अपने फीडबैक्स दीजिएगा। और अगर आपने अभी तक बेबीज वर्ल्ड इंडिया को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारे आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन पाते रहें। सिंपल सा स्टेप है, 1.5 से 2 बड़े चम्मच अजवाइन लें और मीडियम टू लो फ्लेम पे मतलब बिल्कुल हल्की आंच पे लगातार चलाते हुए लगभग 2.5 से 3 मिनट तक आपको उसे भून लेना है। 2.5 से 3 मिनट के बाद आप देखेंगे कि एक हल्की हल्की सी खुशबू आने लगेगी अजवाइन से और थोड़ा सा कलर भी चेंज हो जाएगा। बस आपको उसी वक्त गैस को बंद कर देना है और अजवाइन भूनने के पहले ही आपको एक कॉटन का कपड़ा, याद रखिए कॉटन का कपड़ा ही होना चाहिए, 2 फोल्ड करके डबल फोल्ड करके रेडी रखिए और उस पर ये गर्मा गर्म अजवाइन डालिए और फटाफट से एक पोटली बना दीजिए। पोटली इस तरह से बांध दीजिए ताकि वो जब आप बच्चे को उसका सेक लगाए तो वो बिल्कुल ना खुले। और उसके बाद बच्चे को सेक लगानी है उससे। याद रखिए कपड़ा कॉटन का ही लेना है और 2 या 3 फोल्ड ज़रूर करना है ताकि बच्चे को ज़्यादा गर्म ना लगे। और साथ ही बच्चे को सेक लगाने के पहले आप खुद अपने हाथ के ऊपर रख के देख लें, थोड़ा सा गाल वगैरह में भी खुद के टच कर लें कि बहुत ज़्यादा गर्म तो नहीं है। और पोटली को डायरेक्ट बच्चे की स्किन पे टच ना करें, एक कोई कॉटन का कपड़ा ज़रूर पहना के रखें और उसके ऊपर से ही सेक लगाएं और बस ऐसे 2 सेकंड के लिए रखना है और हटा लेना है। थोड़ा सा नाक के आसपास भी पोटली को घुमाते रहें, फेस पे बिल्कुल टच नहीं करना है ताकि जो उसकी खुशबू है वो बच्चा सांस के थ्रू भी ले और उससे भी कफ को रिलीज़ होने में बहुत ही हेल्प मिलती है। तो आपको दोनों लंग्स जहाँ पे होते हैं, चेस्ट, इन सब जगहों पे सेक लगानी है। बैक पे आपको थोड़ा सेक लगाना है, तलवे पे सेक लगानी है, हथेलियों पे सेक लगानी है। 10 से 15 मिनट के लिए सेक लगाएं पूरे बॉडी में, जहाँ जहाँ मैंने बताया, चेस्ट पे, बैक पे, तलवे पे, हथेली पे। और अगर बीच में आपको लगे कि अजवाइन की पोटली जो है वो ठंडी हो गई है तो थोड़ा सा अजवाइन को 30-40 सेकंड के लिए फिर से तवे पे गर्म करके और फिर से पोटली बना के सेके। और एक बहुत ज़रूरी बात कि जहाँ आप बच्चे को सेक लगा रहे हो बंद कमरे में आपको ये काम करना है। ऐसा नहीं कि खुली हवा कहीं से आ रही है तो एक तरह से आप उसको सेक लगा रहे हो, दूसरी तरफ से ठंडी हवा लग रही है, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। गर्मी के मौसम में अगर बच्चे को सर्दी हुई है तो स्पेशली ये प्रोसेस जब आप कर रहे हो तो उस वक्त ध्यान रखें कि पंखा वगैरह डायरेक्ट कहीं नहीं चल रहा हो। सेक लगाने के बाद बच्चे को अच्छे से कपड़ा पहना दें ताकि जो गर्म हुआ है उनका बॉडी की जो वार्मथ है वो इंटैक्ट रहे। और साथ ही तुरंत ही बच्चे को कमरे से बाहर नहीं निकलना है, आधे घंटे के बाद ही बच्चे को कमरे से बाहर निकालें। दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगा। कमेंट कीजिए कैसा लगा ये वीडियो, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।